बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल MA टेक्निकल। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अपने दोस्तों या अपने दोस्तों के नाम की रिंगटोन कैसे लगाएं विदाउट एनी सॉफ्टवेयर। दोस्तों ये बहुत ही आसान है। तो इसके लिए आपको अपने क्रोम ब्राउज़र पर जाना होगा। आपको गूगल पे टाइप करना होगा FDMR। गूगल पे टाइप करना है आपको FDMR। ये देखिए मैंने टाइप कर लिया है। तो अब FDMR के आगे आपको अपना नाम लिखना है या फिर अपने दोस्तों का नाम। जैसे मेरा नाम अरशद है तो मैं अरशद लिख देता हूँ। ये देखिए अरशद। तो इस पर आप क्लिक करेंगे। दोस्तों देखिए आपके पास काफ़ी ज़्यादा आ गई हैं। देखिए यहाँ पर इतनी ज़्यादा आ गई हैं, बहुत ज़्यादा आपके पास आ रही है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है मिस्टर अरशद प्लीज़ पिक अप द फोन सेइंग MP3 नेम। मिस्टर अरशद पिक अप द फोन सेइंग MP3। मिस्टर अरशद प्लीज़ पिक अप द फोन FDMR। दोस्तों आप में से आपको इसमें से कोई भी सिलेक्ट कर लेना। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं ये सिलेक्ट करता हूँ। मैं ये सिलेक्ट करता हूँ। आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। ये देखें डाउनलोड का ऑप्शन आया हुआ है। ये डाउनलोड का ऑप्शन, डाउनलोड पे क्लिक करें। यहाँ से क्रॉस कर दें। अरशद फोन उठाओ ना। अरशद फोन उठाओ ना। अरशद फोन उठाओ ना। अरशद फोन उठाओ ना। ये देखिए आपने यहाँ से सुन भी लिया। यहाँ से अब इसको इधर क्लिक करके डाउनलोड पे क्लिक कर दें। ये देखिए इधर क्लिक करके इस 3 डॉट पे डाउनलोड पे क्लिक कर लीजिए। ये देखिए डाउनलोड पे क्लिक किया। दोस्तों ये देखिए आपकी फाइल ये डाउनलोड हो रही है। अब इसको ओपन करके आप सुन भी सकते हैं। अरशद फोन उठाओ ना। अरशद फोन। दोस्तों अब आप इसको अपनी सेटिंग में जाएं। फ़ोन सेटिंग में जाकर जहाँ पर साउंड एंड डिस्प्ले का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपके पास ये रिंगटोन लिखा हुआ है। रिंगटोन पे क्लिक करें। ये आप जिस सिम पे क्लिक करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करके उसकी रिंगटोन सेट कर लें। ये देखिए फॉर एग्जांपल मैं सिम 1 की करना चाहता हूँ। मीडिया स्टोरेज जस्ट वंस। ये देखिए यहाँ से प्लस, ये देखिए ये प्लस का निशान है। इसके प्लस के ऊपर क्लिक करें। प्लस इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप देखिए वो आपकी रिंगटोन किधर है, किस नाम से सेव है। ये देखें मेरे पास ये रिंगटोन मौजूद है। ये देखें ये। अब इसके ऊपर क्लिक करें और जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे और आपकी रिंगटोन सेट हो जाएगी। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।